एक मत ताकत बनाओ ना बस एक ठेवरी बना लूंगा तो हो जाएगी। एक बार हम ना तो मुझे तो अगला गोदिया छुआ वाला हो नहीं वाला ना
कैसे लग गए वही हाँ वही आए क्या हम कहीं मसला हो गया ना कहीं लगा लाएगा बघा भेगा हा क्या करते
खेत में ना जाओ, रोडे पर है खाली। पानी पे चंदवा निकाल देना। नाचू का में चकवाओ खेल लगा चाहिए। अरे तो हमारे में हमको प्रधान का चक्कर है नाम मारा चाली फाली बिगड़ गए जे बरवा देखिए हंसी है यहाँ तक के
आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पे आते रहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।